देखो तो जरा, छोटे छोटे जीवों में कितनी ताकत छुपी है। कभी गौर किया है मुश्किलों से वो कैसे लड़ते हैं? सोचो, जंगल में एक नन्ही चिड़िया डाली पर बैठी है, एक डाली से दूसरी पर फुदकती, बेफिक्र होकर कुदरत का मजा लेती। अचानक तूफान आ जाता है, हवाएं चीखती हैं, पेड़ झूमते हैं, लगता है पूरा जंगल टूट जाएगा। लेकिन जानते हो, वो छोटी सी चिड़िया डरती नहीं। क्यों? क्योंकि वो अपनी ताकत जानती है। डाली टूटती है तो वो दूसरी पर उड़ जाती है। जंगल में तो बहुत पेड़ हैं, बहुत डालियां हैं। ये चिड़िया अपने पंखों पर भरोसा करती है, अपनी शक्ति पर, और यही तो राज है। तो दोस्तों, जब मुश्किलें आए, इस निडर चिड़िया की तरह बनो। याद रखना, मुश्किल वक्त में ही हमारी अंदर की ताकत चमकती है। पतंग हवा के खिलाफ उड़ती है, साथ नहीं। जब एक रास्ता बंद हो जाता है तो अनगिनत दूसरे रास्ते खुल जाते हैं। खुद पर यकीन रखो, अपनी काबिलियत पर भरोसा करो।